दोस्तों कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। भाई एनटीपीसी 2024 ग्रेजुएट लेवल का, ठीक है, टाइपिंग जो था 28/12/2025 को, उन सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है। मेरा वीडियो आगे चालू होगा, आप लोग पूरा देखिए। अगर अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। थैंक यू। आप लोग देखिए। हेलो दोस्तों, वेलकम टू दी माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्त एनटीपीसी वालों के लिए जिनका 28/12/2024 को टाइपिंग के लिए बड़ी नोटिफिकेशन है, भाई उन सब का रिशेड्यूल्ड करने का डिसाइड किया है आरआरबी ने। हालांकि 7 बात रखा गया है आरआरबी की तरफ से। पहला बात ये रखा गया है कि उनको टाइपिंग में उनको रिसीव हुआ है कि कैंडिडेट्स जो है अपना पैराग्राफ पूरा नहीं किए हैं, जिनके कारण उनके स्कोर पे इम्पैक्ट पड़ा है। उसको लेकर इन लोगों ने ये डिसाइड किया है कि वो लोग भले ही पैराग्राफ ना पूरा हुआ हो, फिर भी वो लोग ये करेंगे कि उसी पैराग्राफ पे अपना डिसाइड करेंगे रिजल्ट को, ठीक है। आगे का दूसरा बताया गया है कि जो जितने भी कैंडिडेट्स को समस्या आई है, जो भी 28/12/2025 को मौजूद थे सीबीएटी में, उन सभी को समस्या आई है, उनको ऑप्शन दिया जाएगा। आरआरबी ने ये बोला है दूसरे नंबर बात में कि उनको ऑप्शन दिया जाएगा ताकि वो लोग फिर से अपना सीबेट रिसीव्ड कर सके, ठीक है। तीसरा में ये बताया गया है कि अगर कोई भी आदमी सीबीटी एसटी चुनता है तो वो जो 28/12/2025 को एग्ज़ाम दिए थे उनमें अब्सेंट माना जाएगा, और नया जो एग्ज़ाम डेट आएगा और उसमें एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें उनको प्रेजेंट माना जाएगा, उसी पे उनका नंबर जोड़ा जाएगा और क्वालिफाई करके मेरिट लिस्ट बनाने का लिया जाएगा, ठीक है। चौथा में ये बात किया गया है कि अगर जो भी आदमी सीबीटी एसटी चुनते हैं और उनको करना है तो अलग लॉगिन करने के लिए उनको लिंक मिलेगा, ठीक है। पाँचवा में बताया गया है अगर कोई भी आदमी सीबीटी एसटी चुनते हैं, ठीक है, और रिशेड्यूल्ड वाला जो नया एग्ज़ाम का डेट आएगा और अगर उसमें अब्सेंट होते हैं, फिर भी उनको 28/12/2025 के सीबीटी-एसटी में जो शामिल हुए थे उस पर उनको मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। छठा में ये बोला गया है कि टाइम और रिशेड्यूल्ड जो सीबीएसटी का होगा वो टाइम बताया जाएगा, बहुत जल्दी बताया जाएगा। और सातवां में बताया जाएगा वही जो गलत तरीके से दलाल लोग से बचना है, ठीक है। इन सभी चीज़ों से बचना है क्योंकि कंप्यूटर आधारित आपका सीबीएसटी है तो उसी के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। अगर आपको मेरा इन्फॉर्मेशन सही लगा है, अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। थैंक यू।